ارشد کن اگلی راجہ کسانی اوشتیا پا دوستو جو پیشن چھو گپ ہو گیا تھا کہ سکاؤٹنگ یا ٹریننگ اتحا کیسے اتحاد یا تھی پاک بیک چھکا علمین کہ ماں ایز ای لیڈر یا ایز ای ٹرینر کیسے کسی ٹرین کا نگر ہو گئے تو ماں وطمہ وطا کیسے تھی پاک بیک چھکا ضروری اور آیا نام اچھی لیسن دیں یا کیا تو ٹرین کا نگا بائے تو تی وطی کیسے شرری لیڈرشپ پہ علامات ہمیشہ کہ تو پوری ٹیم یکجا بے بے کیسے بے برے دیما لیکن اگا تو آئیے تہا کیسے گروپنگ بیت یا یہ تہا کیسے تو فرق ایر کو بڑا ٹیم کدی یک ٹیم میں شکلہ دیما نہ روتے میں نے نوٹ ڈاؤن کیا ہے کہ لیڈر کی حیثیت سے آپ کو اگر لیڈرشپ آپ چاہتے ہیں اور آپ بہتر اپنی ٹیم کو آگے لے جانا چاہتے ہیں تو آپ کو پوری ٹیم کو ایک ساتھ لے کے چلنا ہوگا کہیں اس ٹریننگ میں کوئی بچہ رہنا چاہے کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ تو اس ریس میں آگے دوڑتے چلے گئے لیکن کچھ ایسے ہیں جو تھک ہار کے پیچھے رہ گئے تو آپ کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے میں سمجھتی ہوں یہ ریس یہ دوڑ صرف ہم نے کیوں میں خود بھی نہیں جانتی کہ ایجوکیشن سسٹم میں بھی ہم نے یہ رکھا ہے کہ آپ دوڑتے جائیں دوڑتے جائیں پہلے نمبر پہ آئے پھر کوئی دوسرے نمبر پہ تو کوئی تیسرے نہیں ایک کارواں جب چلتا ہے نا تو ساتھ ساتھ چلتا ہے تو یہ کارواں ہے یہ ایک موومنٹ ہے اسکاؤٹنگ بیسکلی موومنٹ ہے اس موومنٹ میں ایز اے لیڈر آپ اس بات کا کتنا خیال رکھتے ہیں کہ آپ کا آپ کی جو ٹیم ہے وہ آپ کے ساتھ ساتھ قدم با قدم چلے سب سے پہلے تو میں اپنی ٹیم جب ہم ایک ساتھ میٹنگ ہوتی ہے ہماری اس میں سب سے پہلے یہ بات ہم رکھتے ہیں کہ جب تک ہم خود ایک ساتھ نہیں ہوتے اگر ایک میں ہوں میرے ساتھ دوسرا لیڈر آپس میں بات نہیں ہماری بن پا رہی وہ کہتا نہیں ایسے کرنا اس بچے کو نہیں بلانا اس بچے کو اس جگہ پہ نہیں لانا تو میں کہتا ہوں نہیں اس بچے کو لانا ہے ہم نے تاکہ اگر ایک بچہ سیکھا ہے اور دوسرا بچہ آ رہا ہے آپ اس کو کہہ رہے ہیں نہیں یہ نہیں سیکھ سکتا اس طرح بھی ہوتا ہے اگر ایک سال لگا لیا کہتا یہ کبھی بھی نہیں سیکھ سکتا نہیں شاید وہ ایک دن میں سیکھ جائے اگر آپ اس کو ایک دن اور دے دیں موقع تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ بچے نہیں سیکھ رہے تو آپ ان کو گلا شکوا یا ان کے منہ پہ کچھ ایسا نہ کہیں کہ ان کے جاگے دل پہ بات لگے تو اگر وہ ایک سال سے کر رہا ہے تو محنت تو کر رہا ہے نا وہ بچہ کیا پتا اس کے مائنڈ میں کچھ اور چل رہا ہے کیا پتا اسے موٹیویشن کی ضرورت بالکل تو اس طرح ہمارے ساتھ میری بھی ٹیم میں اس طرح کے کچھ لوگ ہیں جو اس ورک کو بہت وہ کرتے ہیں جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اگر ایک بچہ اس کو بیک اپ سے ہٹ جاتا ہے وہ کہتا نہیں سر آپ مجھے ٹرین کریں تو میں اس کو اگر کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو پھر اس کے پیرنٹس پہ جا کے وہ کرتے ہیں تاکہ وہ شخص آگے نہیں ہو میں شخص آگے ہوں اس طرح کے میرے ساتھ بہت سے واقعات ہوتے ہیں اسکول میں جاتا ہوں وہاں پہ بھی ٹرینر ہوتے ہیں میرے ساتھ تو ان کا یہ بیسکلی ہوتا ہے مطلب کہ ہم اس بچے کو لیں جو بالکل ہی پالش ہے جس کو سب چیز آتی ہو وہ یہ کہتے ہیں اگر میں سکھانے والے نہیں ہیں بالکل وہ چاہتے یہی کہ اگر ہمارا بچہ ہے سیکھا ہوا ہو اور وہی آگے جائے اگر ہم کہیں پروگرام کرتے ہیں مختلف جگہ پہ تو ہم وہاں پہ مہمان بھی ریسیو کرتے ہیں پائلٹنگ کے طور پہ تو اس طرح سے بہت سے بچوں کو وہ اس طرح کرتے ہیں کہ یہ کہیں سے سیکھا ہوا ہے ہمارے پاس میں کہتا ہوں نہیں جو نہیں سیکھے ہوئے ان کو سکھاؤ آگے دوسرے کو موقع دیں آپ وہ نہیں اگر ایک ہی ہے تو وہی چلے گا ساری زندگی تو میں ان کو کہتا ہوں کل کو اس کو کوئی معاملہ ہو جائے تو آپ دوسرے کو بھی تو تیار کریں نہیں سب سے پہلے ایک تو مین چیز آتی ہے جیسے آپ کہہ رہے تھے اسکولوں میں بھی یہی ہوتا ہے کہ انہی کو سکھاتے ہیں جو جان پہچان ہوتا ہے ہمارے گروپوں میں بھی اس طرح ہوتا ہے اگر میں ہوں تو میں اپنے بھائی کو ہی سکھاؤں گا میں ہوں تو میں اپنے بھانجے کو ہی سکھاؤں گا اس طرح ہوتا ہے کہ اگر آپ کا بھانجا ہے بھتیجا ہے اس طرح ہمارے گروپوں میں بھی ہوتا ہے زیادہ تر بندے ہیں ان کے نواسے ہو گئے کہتے نہیں میرا نواسا آگے جائے مہمان کو لے کر تو میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ نے ہر بچے کو دیکھنا ہے ورنہ آپ کا سکھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب آپ باہر نکل رہے ہیں لیڈر آپ بنے ہیں تو آپ کا ہر بچے پہ حق ہے ہر بچے کو وہی عزت دینی ہے وہی چیز سکھانی ہے جو آپ اپنے بچے کو سکھا رہے ہیں ایگزیکٹلی کوئی ڈسکرمنیشن کوئی فرق نہیں رکھنا چاہیے سر آپ کے فیوچر پلانس کو یہاں ڈسکس کرنا چاہوں گی فردر آپ کے کیمپنگ کے یا آپ کے اسکاؤٹنگ کے فیوچر پلانس آپ نے کیا ڈیسائڈ کیے ہیں ہمارا جو فیوچر میں ہم جو کیمپ لگاتے ہیں ہم زیادہ تر جس طرح بھی میڈم یہ اسکول میں ہوتی ہے میم تو ان کے اسکول کے بچے ہو گئے سر کے اسکول کے بچے ہم اس طرح کرتے ہیں کہ اگر ایک کیمپ لگاتے ہیں تو ہم اس میں امیر بچے کو بھی بلاتے ہیں اور غریب بچے کو بھی بلاتے ہیں تاکہ آپس میں کنیکٹ ہوں تاکہ ایک دوسرے سے کچھ سیکھنے کو ملے تاکہ اگر ایک امیر بچہ آ رہا ہو غریب بچہ غریب بچے کے پاس کھانے کے لیے چیز نہیں اور امیر بچہ بہت چیزیں لا رہا ہے تو امیر بچے کے اندر شاید اس کے لیے کچھ خیال آ جائے تاکہ اس کو دیکھ کے اس کو ساتھ بیٹھ کے کھانا کھلائے ہوتا ہے ہمارے مختلف کیمپوں میں بھی یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر ایک بچہ کھانا نہیں لایا اور دوسرا لایا وہاں پہ اس طرح ہم دردی ہوتی ہے کہ وہ ایک ساتھ بیٹھ کے کھا رہے ہوتے ہیں سونے میں بھی یہی ہوتا ہے اگر ایک بندہ اپنا بستر لایا اور دوسرا نہیں لایا تو اس کو بھی ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں ایک محبت بڑھتی ہے اس میں تاکہ جو ہمارا مین مقصد ہے ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوں تو ہم وہ چیزیں چاہتے ہیں بچوں میں تاکہ کیمپ میں ہمارے بہت سے اس طرح مختلف لوگ آتے ہیں اس طرح کے غریب بچہ ہے امیر بچہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ سارے ایک جیسے ہوں اور ہم مختلف جگہ پہ ہم گیم وغیرہ کرواتے ہیں تو ہم ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ خود مل کے وہ گیمس کھیلتے ہیں تاکہ ان کو خوشی ہو کہ ہمارا لیڈر ہمارا سر ہمارے ساتھ ہنسی مذاق کر رہا ہے اور ہنسی مذاق میں ہمارے ساتھ گیم کھیل رہا ہے تو گھر جا کے بتاتے ہیں کہ آج ہمارا سر تو ہمارے ساتھ گیم کھیلیں آج ہم نے سر کو ہرایا ہے
इस तरह अगर हार भी होती है हमारी तो हम खुशी होते हैं कि बच्चा खुश हो रहा है, आज हम सर को हरा के आए गेम में। तो मैं तमाम लीडर को ये कहता हूँ कि हर बच्चे के साथ अपनी हमदर्दी के साथ, स्काउट एक ऐसी चीज है कि स्काउटिंग का मतलब एस को अगर हटा दें तो आउटिंग है, उसमें सिर्फ आउटिंग ही है। आप अपने बच्चों को सिर्फ और सिर्फ आउटिंग में रखें, उसको कैंप साइड पे जब लेकर जाते हैं, और मुख्तलिफ पेरेंट्स का ये इशू होता है कि आप हमारे बच्चों को कैंप पे लेके जाते हैं, वहाँ पता नहीं क्या होता है, लेकिन कैंप में ये होता है कि वहाँ पे बिल्कुल आज़ाद, इस तरह जंगल में एक फौजी को आप छोड़ देते हैं उम्मीदें करके, बिल्कुल सब चीज़ वही है वहाँ कैंप में भी। सही, आप ठीक हैं। मैडम तबिंदा, आप फर्दर एक साल से पीछे जो ना वो काम करती आ रही हैं, फर्दर आपने क्या सोचा है मज़ीद अपने स्कूल के लिए स्काउटिंग के हवाले से, या प्लान्स क्या हैं? बेसिकली अभी हमारा जो कमिंग जुलाई में है, हम लोगों ने सोचा है कि हम अपनी कैंपेन करेंगे और लाइक स्काउट का ही उसके अंदर अपना सारे प्रेजेंटेशंस करेंगे। उसमें बेसिकली हमारा प्रोसेस ये कि लाइक बच्चों को अवेयरनेस करना कि लाइक हमारा 3 दिन का स्टे होगा, और फिर संडे की जो लाइक फ्राइडे सैटरडे होगा तो संडे को हम पेरेंट्स को बुलाएंगे, जो जितनी सारी चीज़ें बच्चों ने की हैं तो वो सबको उन पेरेंट्स आके देखेंगे कि क्या कि पूरी फर्स्ट एड का वहाँ बकायदा शो होगा, सेशंस होंगे, पेरेंट्स के ऊपर भी होंगे, और फिर बच्चों को जो एक हम लोगों ने वो एक्ट दिया होगा वो प्ले करके दिखाएंगे कि आप लोगों ने खाना किस तरह बनाया था, वो उनको बनाकर दिखाएं। तो वो पूरा पेरेंट्स का एक दिन का वो होता है। तो हम फ्राइडे और सैटरडे वहाँ स्टे कराएंगे और संडे को हम पेरेंट्स को बुलाकर फिर वो सारा दिखाते हैं। और हमारे जहाँ लाइक स्कूल है वो तो हमारा हर साल होता ही है, लेकिन काफ़ी दौरान रुक गया था वही पेरेंट्स के इशूज से ही, कि APS के अटैक के बाद ना बहुत सारे पेरेंट्स जो थे उनके माइंड सेट चेंज हो गए थे कि नहीं, क्योंकि लाइक स्कूल्स में एक डिफरेंट मैसेजेस आते रहते हैं कि ऐसा ना हो जाए ऐसा ना हो जाए, तो इसलिए फिर हमने रोक दी थी। लेकिन इंशाल्लाह हम अभी जुलाई में करेंगे तो पूरा वो लाइव शो होगा हमारा इंशाल्लाह, तो हम लाइक मीडिया वगैरह पे भी होगा, तो आप भी देखेगा, यू विल बी एंजॉय इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर। तो बच्चे हमारे उसमें खुश रहेंगे। सबसे अच्छी जो चीज़ें इस दफा हम इंक्लूड करें वो ये कि हम पेरेंट्स को भी बुलाएंगे संडे को, पूरा जितने लाइक अगर 150 स्टूडेंट्स है तो 150 को लेके जाना, और हम कर भी रहे हैं 3 ऑनवर्ड से, लाइक क्लास 3 से स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस दफा जो मैंने चेंज लेकर आया, तो मैंने यहाँ मैनेजमेंट को बोला कि नहीं, बड़ी क्लासेस के बच्चों को नहीं, छोटे बच्चों को भी लेकर चलते हैं इस दफा, लाइक उनके पेरेंट्स भी हैं, क्योंकि वो एक ऐसी एज होती है जब वो बताएगा कि हाँ मैंने भी ये किया था या मैंने भी किया था, तो उसको एक अलग एप्रिसिएशन मिलती है। वो उसका वो एज है जिसमें आप, मैं समझती हूँ, पौधे को अपने बीज डाल दिया और पानी देना का वो प्रोसेस, एक अच्छा मैसेज वो दे सकता है, आप वो बेहतर कर सकते हो, जितना आप अच्छे से उसकी केयर करेंगे वैसे ही वो पलेगा फूलेगा और बढ़ेगा, अच्छा बेहतर करेगा। मैं हमेशा से कहती हूँ कि हम नशोनुमा के वक्त हमें ध्यान नहीं होता और हम इंतजार कर रहे थे अच्छा फल मिले, अच्छा फल मिले, ऐसा नहीं है। नशोनुमा आप अच्छा करेंगे तो वैसे ही आपको फल भी अच्छा, शायद क्या पता मैं वन के लिए भी अभी बोर्डियों के मैनेजमेंट को वन क्लास ही स्टार्ट करते, वो कहते इतने छोटे बच्चे हैं, कहा सर छोटों को संभालना हमारी मैनेजमेंट का काम है, आप छोटे बच्चों से ही लेकर जाना शुरू करें ताकि वो भी कुछ मैसेज आगे ट्रांसफर कर सकें कि हमारी स्कूलिंग में ये होती है, ताकि वो लोग भी हमें बुलाएं कि आपके स्कूल्स में ऐसा क्या होता है कि आप हमें भी वो प्रोवाइड करें चीज़ें, तो ये एक बहुत अच्छे मैसेज डिलीवर हो सकते हैं। तो इंशाल्लाह ताला कमिंग जुलाई में हमारा ये सेशन है, और गर्मियों में इसलिए हम करना चाह रहे हैं ताकि उनको वो भी प्रिकॉशन भी दी जाए कि आपने ही स्ट्रोक से कैसे सेव करना है अपने आप को, तो ये बहुत अच्छे मैसेजेस हम दे सकते हैं। सो दीज आर फ्यूचर प्लानिंग, दैट्स ग्रेट। आप शाकिर, आपने क्या सोचा है? रिजवान साहब को मैंने कहा है कि हमारे स्कूल 12 बजे ऑफ हो जाता है ना, तो मैंने कहा मतलब 1 घंटे आप जाकर जो है ना हमारे स्कूल में बच्चों को स्क्वाड के टीम की ट्रेनिंग दिए करें, क्योंकि मुझे बहुत खुशी हुई है बच्चों को देखकर, वंद मन में बहुत अच्छे रिजल्ट आए बच्चों के, और जो बच्चे बाहर यूनिफॉर्म पहन के निकलते हैं तो लोग देखते भी हैं, और जब बाहर स्क्वाड की टीम अगर उनको ट्रेनिंग दे रही है तो लोग भी देखते हैं, लोग कहते हैं अच्छी अच्छी चीज़ है ये। स्काउटिंग की ट्रेनिंग एक ऐसी ट्रेनिंग है जिसमें आप उसके बाद 24/7 हार्स मेंटली तौर पर एक स्काउट रहते हैं। क्यों? क्योंकि आपको हर वक्त माइंड में ये रहता है कि किसी भी इमरजेंसी के लिए आप रेडी हैं, कहीं भी किसी भी हादसे के लिए आप तैयार हैं। तो मुझे पर्सनली ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि आप एक तो ये है कि आपकी ज़ात से किसी को फ़ायदा पहुँचे, ये आपके लिए ख़ुद एक बहुत बड़ा फ़ायदा है। आपकी ज़ात से इवन हमारा दीन तो मैं समझती हूँ इतना आसान है कि एक मुस्कुराहट पर भी आपको नेकियाँ मिलती हैं, आपकी वजह से किसी के चेहरे पे एक मुस्कुराहट आए आपको इतनी निकियाँ मिलेंगी। तो आप सोचें कि आपकी ज़ात से किसी शख्स को इतना फ़ायदा मिले या उसकी तकलीफ़ दूर हो, तो आप सोचें कि आपको कितना अजर मिलेगा। और प्लस पॉइंट ये है कि अगर हर शख्स हर स्कूल में हर बच्चे को ये ट्रेनिंग दी जाए, तो हम अपने आने वाले मुआशरे को
अपने आने वाली नस्ल को एक मैं समझती हूँ रोशन पाकिस्तान की तरफ बढ़ते हुए देख सकते हैं अगर हम एक चेंज लाना चाहते हैं। मैं हमेशा से कहती आई हूँ कि मैं नोट डाउन करती हूँ हमारे माशरे में एक अजीब फ़िज़ा है, जैसे हम सब मुंतज़र हैं, इंतज़ार बदलने का, इंतज़ार किसी के आने का और सब कुछ बदल देने का। तो ये इंतज़ार कहीं ख़त्म तब होगा जब हम अपनी नज़रें झुकाकर अपनी तरफ अपनी ज़ात पे देखेंगे कि दो हाथ खुदा ने हमें दिए, ये हैं हमारे हेल्पिंग हैंड्स, ये लाएंगे चेंज, इनसे आएगी तब्दीली, तब जाकर हम कुछ बेहतर कर सकते हैं, तब जाकर हम कुछ बेहतर सोच सकते हैं, अपने फ्यूचर को ब्राइट देख सकते हैं। खुदा के लिए इन्हीं हाथों को जोड़ के कहती हूँ इंतज़ार करना बंद करें, कुछ अपने ऑन पे अमल अमली तौर पर, सिर्फ बातों की हद तक नहीं अमली तौर पर कुछ करके दिखाएं, एटलीस्ट ट्राई तो करें कुछ करने की। और यकीन जानिए ये तो कुरान पाक में भी है कि खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। वो अपने लिए कुछ तो आप स्टेप उठाओ, आप अगर अपने लिए स्टेप उठाएंगे तो ही खुदा आपके लिए राह में आसानी पैदा करेगा। ये है कि बच्चे जब स्कॉट जब सीखना शुरू किया था ना, उनके लिए जज्बा मैंने देखा है, एक्जेक्टली उनके लिए जोश मैंने देखा है, और यकीन करिए जो बच्चे एब्सेंट होते थे वो भी प्रेजेंट होना शुरू कर दिए। शाकिर साहब, मिसिंग जो चीज़ है ना वो हमारे माशरे में क्यों है, क्यों बेजारी सी है, क्यों तंग से हैं हम? क्योंकि हमें बचपन से ट्रेन सिर्फ इसी बात के लिए किया जा रहा है कि आपने बड़े होकर जॉब करनी है, आपने जाना वो घर के हालात बदलने हैं, आपने ये करना, आपने वो करना। तो वो सब कुछ माइंड सेट जो हमें वो हुब्बुल वतनी का जो जज्बा है ना वो नहीं दिया गया। साफ सीधी बात है कि हमें एथिक्स नहीं सिखाया जा रहा स्कूल में। किसी को बुरा लगता लेकिन एक्सट्रीमली सॉरी, मैं ये दोबारा कह रही हूँ कि मैं ऑल आर नॉट अलाइक, मैं पांच उंगलियाँ बराबर कहने का नहीं बोल रही, लेकिन ये है कि हकीकत यही है कि हमें एथिक्स नहीं सिखाया जा रहा है। तो हमें एथिक्स की ज़रूरत है, हमें दिल में वो जज्बा पैदा करने की ज़रूरत है जो हम किसी के लिए कुछ करने के लिए आगे बढ़ें, एटलीस्ट कोशिश करें, ट्राई करें, तो यकीन जानिए आपको खुद खुशी महसूस होगी। हमारा प्रोग्राम भी एंड को जा पहुंचा है एट लास्ट। बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोग आए हमारे प्रोग्राम में, हमें वक्त दिया और स्पेशली स्काउटिंग के हवाले से अवेयरनेस दी। एट लास्ट हसन, अगर आप कुछ कहना चाहेंगे, मैसेज देना चाहेंगे तो दे सकते हैं। मैं सबसे पहले पेरेंट्स से और स्काउट्स जितने भी हमारे लीडर और जितने भी लोग हमारे काम कर रहे हैं स्काउट्स के ऊपर, मैं सबसे पहले ये कहूँगा कि जो गरीब बच्चे हैं, एक अमीर बच्चा गरीब बच्चे को भी स्काउट की ट्रेनिंग दे। एक अगर बच्चा पढ़ाई नहीं कर सकता, एजुकेशन पर सबसे पहला काम है एजुकेशन, अगर ऐसे बच्चे एजुकेशन, हम एजुकेशन के साथ ये चीज़ इसलिए देते हैं कि इन बच्चों के पास इतनी ट्रेनिंग हो कि अब हमारे पास आर्मी की तरफ से भी बहुत अच्छी सपोर्ट मिलती है, पाक फोर्सेस की तरफ से, अगर आपका बच्चा स्काउट में फोर्सेस में स्काउट्स की एक ट्रेनिंग याफ्ता है, तो अगर उसके पास क्वालिफिकेशन नहीं है तो वो कुछ उसको रियायत दे देते हैं कि हम इसको जॉब पर रख लें कि ये बच्चा एक ट्रेन हुआ हुआ है हमारे पास। एक आम बच्चा हो उसके पास क्वालिफिकेशन ना हो तो उसको नहीं मिलेगी, और अगर एक आम बच्चे उसके पास स्काउट्स की ट्रेनिंग मौजूद हो तो उसके बहुत से फोर्सेस वाले उसको ले लेते हैं कि ताकि ये बच्चा ट्रेनिंग आफ्ता है बचपन से है तो हमें इस पर मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। और नंबर टू ये है कि अपने बच्चों को पेरेंट्स से बहुत डरते हैं स्कूलों में भी, और हमसे सवाल करते हैं ये अगर ये करके क्या करेंगे इसका, नहीं इसका ये फ़ायदा है कि अगर वो ट्रेनिंग करते हैं तो आपके घर में भी हादसा हो सकता है, जब आप खाना बनाती हैं हाथ कट सकता है, आग लग सकती है, कुछ भी घर में अदरवाइज कुछ भी चीज़ गिर सकती है बच्चे के ऊपर, तो वो खुद आपके घर में, आपको डॉक्टर बुलाने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्टर तो मुख्तलिफ गांव देहात में इस तरह होता है कि डॉक्टर तो होते ही नहीं है करीब, तो ये है कि बच्चा उसको खुद पट्टी तो करना आ जाए, फर्स्ट एड की ट्रेनिंग तो उसको होती ही है, फर्स्ट एड की तो हर जगह पे आनी चाहिए, हर बच्चे को आनी चाहिए फर्स्ट एड की ट्रेनिंग। तो मेरी पेरेंट्स से यही गुजारिश है कि लाजमी अपने बच्चों को इन सब स्काउटिंग के हवाले से अवेयरनेस दे और उनको ट्रेन करवाएं। जी ताबिंदा, आप क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देंगे? इस टाइम यही जो सर रिजवान ने बोला है कि लाइक सबसे पहली बात कि ना आपका जो माहौल बनता है आपके पेरेंट्स से बनता है, आपको लाइक वही आपकी बात होगी ना, घर में पौधा है हम उसका जितना ख्याल रखेंगे, जितना अच्छे से उसको संभाल के रखेंगे इतना अच्छे वो फल देगा। तो मैं समझती हूँ पेरेंट्स को अपने बच्चों की तरह एक पौधे की तरह लेना चाहिए, अगर वो गलतियाँ भी कर रहे हैं तो नहीं उसको संभाल के रखें। तो अगर आप अच्छा आप अच्छी तरबियत देंगे, आप अच्छा माहौल सेट करेंगे, तो मुझे नहीं लगता वो कभी भी ज़िंदगी के मकाम पर कोई भी डिसहार्ट या डिससेटिस्फेक्शन हो सकते हैं वो। सो आई जस्ट मैसेज फॉर डियर पेरेंट्स डेट प्लीज़ चेंज योर माइंड सेट और अपने स्टूडेंट अपने बच्चों को मोटिवेट करें कोई भी काम करने से पहले, अगर वो एक गलत वे में भी है तो उसको एक पॉजिटिव तरीके से मैसेज दें, क्योंकि बच्चों के लिए सबसे पहला आइडियल उसके माँ बाप होते हैं। और फिर उसके बाद मैं मैसेज देना चाहूँगी हमारे उस्तानजा को जो हमारे लाइक अपने उनके लिए है, क्योंकि एक
टीचर जो होता है वो एक जनरेशन ही बनाता बल्कि वो एक नेशन बनाता है। सो वही बात होगी कि जैसे मैम खुमैनी का कोट है, यू गिव मी द एजुकेटेड मदर्स, आई गिव यू द एजुकेटेड नेशन। तो माँ का रोल एक इस तरह है, तो उस्ताद का रोल एक जनरेशन से नहीं है, सिर्फ एक नेशन से है। तो आप उस्ताद को मैं यही मैसेज देना चाहूंगी कि टीचर्स के लिए मेरा ये मैसेज है, जब भी पढ़ाएं आप, किसी भी इंस्टीट्यूट में पढ़ा रहे हैं, आप ये बोलें कि ये मेरे स्कूल के बच्चे नहीं, ये मेरे कौम के बच्चे हैं। सो दैट्स इट, तो तभी हमारा मुल्क तरक्की करेगा। और मैं नहीं समझती कि फिर हम किसी भी नाकामी की तरफ जा सकते हैं। बिल्कुल, थैंक यू सो मच अविंदा। आप क्या कहना चाहेंगे? कहना चाहूँगा सर स्कूल वालों को कि स्काउट एक अच्छी चीज़ है, और चाहे प्राइवेट स्कूल हो चाहे गवर्नमेंट स्कूल हो, इसके अंदर स्काउट होनी चाहिए। बच्चों के अंदर बहुत से अवेयरनेस आते हैं इसके अंदर, और बच्चे हर काम कर सकते हैं इसकी वजह से। और स्काउट जहाँ तक मैंने देखा है, मैं इस वक्त मैंने जितना भी देखा मुझे बहुत अच्छा लगा, ये होना चाहिए। और जितने भी NGOs और जितने भी तालीम इदारे जो काम कर रहे हैं, ज़रा मैंने उनसे यही गुजारिश है कि वक्त को ज़ाया ना करें और बच्चों को टाइम को भी ज़ाया ना करें, उसे एक अच्छी तालीम फरम करें। और जिस रिमोट एरिया में स्कूल नहीं है और जो बच्चे यूँ ही गिर रहे हैं, और गवर्नमेंट कहती है हमारे काम कर रहे हैं, NGOs कहते हैं बहुत काम कर रहे हैं, तो उनको ये देखना चाहिए जिस एरिया में ज़रूरत हो उन बच्चों को जाके तालीम। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया शाकिर, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप सबका। और इख्तिताम अमरागी सर बुता गुलराज शमे हो मिन्नत अगिरा किश्म वहाद मैं वस्तसक पास अर्जिश तारी थे इसमें मैंने दोस्ती किश्म वहाद कश्य मराइश चारता नुमना कायनात फ़कीर मोहम्मद अगुमनी टीम में हमराई रजा भी दिए, और अमरागी शुमार चो लगता थी फीडबैक हमारा आलमा भी दिए। अति हयाला बेदारे मनाती दुआ इंतहा याद पे करें अल्लाह मैं आ रही।